जी कहती हैं कि कंडों को कानों में लगा के सुनो। जिन जिन कंडों से विट्ठल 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 ध्वनि प्रकट हो, समझ लेना वो सारे कंडे मेरे हैं। कबीरदास जी को यह सुनकर बहुत आश्चर्य हुआ एवं उन्होंने भी कंडों को कानों में लगाकर सुना तो उन्हें भी कंडों से विट्ठल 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 की मधुर ध्वनि सुनाई दी। तब कबीरदास जी ने जनाबाई को प्रणाम किया और कहा, जनाबाई आप धन्य हैं, आपके स्पर्श मात्र से जड़ वस्तु से भी विट्ठल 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 नाम प्रकट होने लगा। कहते हैं एक दिन विट्ठल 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 संकीर्तन करते हुए जनाबाई जी विट्ठल में लीन हो गई।